दिन तक इस कैंपस में 5 आत्महत्याओं की रिपोर्ट आ चुके हैं। The silence of the authorities is the thing in question. Let us talk to a few students of this campus. Sir, may I know your name, please? Yeah. May I know your name, sir? Mallikarjun. Okay, about the recent suicide cases, what is your take? आपको क्या कहना है इनके बारे में? जो लास्ट स्टूडेंट मरा ना, वो एक ही आदमी था जो ग्रुप प्रोजेक्ट में काम कर रहा था। अब सारे काम हमें करना पड़ रहा है। कैसे करें हम? Oh, so any other updates, any other inputs that you would like to give to us? अभी एक और आदमी को ढूंढना पड़ेगा जो group project करे। और क्या कर सकते हैं? कल 4 submission है अपने। चलिए, मुझे बहुत काम है अभी। चलिए चलिए, time नहीं है। Thank you so much. Let us talk to another student here. सही है। Sir, may I know your name, please? Lalit. Okay, Lalit, what do you have to say about the recent suicide happenings that have happened on the campus? See, suicide, it depends on what you consider self is. If you consider self as a dualist, suicide is just the liberating of one's body. So, but what is your take on the recent suicide cases that have happened? If you can't decide whether the person was dualist or monoist, I can't have any stake on the suicide. Thank you so much, sir. That is our update on the case. This is Aspa Vyas with cameraman Viren Prakash from TV5. Mr. Vincent Mendoza, I welcome you, sir. What is your take on the recent suicide happenings that have taken place in the city? We have formed a specialist team to look into this matter. I'm sending my best officer on this case, and Mysore will be safe yet again. I hope so. This is Aspa Vyas with cameraman Viren Prakash for TV5. मेरे को नहीं पता साहब, मुझे कुछ भी नहीं सर पता साहब। छोड़ दे साहब, मुझे पता तुमने किया साहब। नहीं साहब, नहीं साहब, मुझे नहीं पता साहब। किसने किया साले? मैंने नहीं किया साहब। तुम लोगों ने सबने रैगी किया, मुझे पता है। पुख्ता सबूत मिलते ही
सबकी। Now you want what you know, gonna get married, had to cover in her eyes. Sheila, Sheila, Kuchapani, I'm just sexy for you, my tere hat nani. Cases of 5 suspicious suicides on this campus. We have the instances of 2 murders as well. Let us talk to the special investigation officer on this case, Mr. Kashyap Panda. Sir, what is your take on this case? Mrs. Asta ma'am, thing is, the case is getting mysterious by day and day. Mujhe English thoda nahi aata. Haan, mujhe pata hai, ye case mysterious hota hai ja raha din ba din. Lekin hum is case ko solve karke rahenge. Abhi report aaya hai ki postmortem रिपोर्ट कुछ दिनों के बाद आ जाएगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो लोगों को मैं ये बोलूँगा कि डरने की कोई जरूरत नहीं, और कॉलेज में जो भी है शांत हो जाइए, हम इस केस को सॉल्व करके रहेंगे। सो दिस वाज अ स्पेशल रिपोर्ट ऑन द मर्डर केसेस विद कैमरामैन मेरे प्रकाश। दिस इज आस्था व्यास फ्रॉम TV5। तूने तो डरा ही दिया यार। सॉरी यार, मैं भी डर चुका हूँ। सुना तूने कुछ? नहीं नहीं नहीं, क्या हो रहा? वो आदर्श था ना जो, वो हॉस्टल, हाँ हाँ, फूट बन के मार रहा है, बोला जा रहा है कॉलेज में। क्या यार, तू इस गंदी बात पे विश्वास कर रहा है? यार तो बहुत डर लग रहा है, बहुत डर लग रहा है मुझे। किस लिए डर लग रहा है? दो लोग मर गए हमारे साथ के, तू चूतिया पकड़ रहा है अभी।
तो तू क्या समझता कि तेरी बारी? तेरी भी हो सकती है, तेरी भी हो सकती है। बी केयरफुल, टेलिंग यू। चल मैं चलता हूँ। चल चल ठीक है, ध्यान रखना अपना। ठीक है, बी केयरफुल। हाँ मामा, नहीं मैं एकदम ठीक हूँ मामा, अभी नहीं, कोई टेंशन नहीं है, बस वो पर मुझे भी नहीं पता क्या चल रहा है यहाँ पर। मामा मैं आपसे बाद में बात करता हूँ। बोध क्यों डरा रहा है? वैसे मैं डरा हुआ हूँ, नाटक मत कर। तू ऐसे यहाँ कैसे आ गया? हाँ Playing basketball and swimming, sir. अरे swimming joking.
अरे छोड़ दे बे, कुछ हो जाएगा। हे आदि, क्या हाल है यार, तू इतना उदास लग रहा है। क्या करूं, सिने लोगों ने लैगिंग कर रहे, 3-4 घंटा बाहर बिताते हैं धूप में, और उनका असाइनमेंट पीपीटी बनाने के लिए देते हैं, बहुत वर्क देते हैं, हरेशमेंट देते हैं, मैं क्या करूं, एक बार अच्छा लगता है, दो बार अच्छा लगता है, बार बार कैसे कैसे करूं मैं सर। अरे छोड़ यार, ये रैगिंग तो हर जगह होती है, तू टेंशन मत ले, ये हर जगह होती है, एक दिन तू भी सीनियर बनेगा और तू भी रैगिंग करेगा। वर्क मन नहीं लगता यार, बहुत प्रॉब्लम हो रहा है मुझे। टेंशन मत ले यार, छोड़, बाहर जाके थोड़ा दारू पियेंगे और मजे करेंगे, मैं 10 मिनट में आता हूँ, रेडी हो जा, ठीक है। चल आदि चलते हैं, आदि चल चलते हैं, अबे उठना साले, आदि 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 उठना यार, क्या हुआ आदि, उठना यार आदि। अरे तो सांस नहीं ले रहा, क्या हुआ, पॉइजन आदि, क्या हो गया। आदि जो भी तुम्हारे साथ ये हाल किया है, उनको मैं छोड़ूंगा नहीं, एक एक को चुन चुन के मारूंगा, चुन चुन के छोड़ूंगा नहीं। आदर्श मेरा सबसे अच्छा दोस्त था, मेरा सबसे जिगरी दोस्त था, लेकिन उन लोगों ने रैगिंग करके उसको सुसाइड करने का मजबूर कर दिया, इसीलिए मैंने सबको मार डाला। इन लोगों ने जो किया वो गलत था, लेकिन तुमने जो किया वो भी गलत है, तुमने किसी का खून किया है, उन लोगों को सजा जरूर मिलेगी, वो लोग जरूर मिलेगी, लेकिन तुझे फांसी होगी। The recent case of the mysterious deaths has now been solved. Let us talk to the special investigation agent, Mr. Kashif Panda, on the issue. Sir, what do you have to say about the whole case? अपराधी बहुत चालाक था, लेकिन मेरी नजर से बच नहीं पाया। इस सब की जड़ रैगिंग थी। इस कॉलेज में चल रहे रैगिंग की वजह से ये सब हो रहा था, लेकिन अब ये सब सॉल्व हो चुका है और ये कॉलेज सेफ है, तो डरने की कोई बात नहीं। हमारे कॉलेज वालों को बोल देना कि कोई डरने की कोई बात नहीं। थैंक यू सर। I hope this case of ragging never comes up again. With cameraman Vinay Prakash, this is Astha Vyas from TV5. हाँ मेरी जान, अरे तेरा बेबी हूँ, छूट गया, करोड़पति की औलाद हूँ, कैसे नहीं छूटूंगा, बेल पे हूँ मैं। अरे तुझसे प्यार करता हूँ बेबी, लव यू। कैसे